أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين، صدق الله العظيم. محترم بھائیو، دوستو، بزرگو، یہ سورہ قریش جس کو ہم لإيلاف قریش کہتے ہیں، اس کے درس کا بچا ہوا حصہ ہے. گزشتہ درس میں تقریباً اس کی تشریح مکمل ہو چکی تھی، لیکن آخری پیغام اس سورت کا اور اس کا ایک دفعہ پھر ترجمہ، تاکہ نمازوں میں اس کو پڑھتے وقت اس کا خاص خیال رہے. اللہ جل شانہ اس سورت میں فرماتے ہیں لإيلاف قریش، چونکہ قریش کے لوگوں کو عادت ہو گئی ہے إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، ان کو عادت ہو گئی ہے سردی اور گرمی کے سفر کی، فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ، لہذا انہیں عبادت کرنی چاہیے اس گھر کے رب کی، الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعِ، جس نے انہیں بھوک کی حالت میں ان لوگوں کو کھلایا، وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفِ، اور خوف کی حالت میں انہیں امن، چین، سکون اور شانتی دی. یہ سورت کا ترجمہ ہے. اس سورت میں تشریح اور اس کی کیا نوعیت تھی وہ تو گزشتہ درس میں ہو چکی، لیکن آخری پیغام اس سورت کا یہ ہے کہ اس سورت میں خاص طور سے اللہ جل شانہ جن لوگوں کو کھانے پینے کے اعتبار سے اور امن، چین، سکون، شانتی کے اعتبار سے نعمتیں ملی ہوئی ہے، انہیں خاص طور سے اللہ جل شانہ اس سورت میں ان نعمتوں کی شکر گزاری کے طور پر اللہ جل شانہ کی بندگی اور عبادت کی طرف توجہ دلاتے ہیں کہ اللہ نے تم جس جگہ پر رہ رہے ہو وہاں امن اور سکون دے رکھا ہے، اور تمہیں اللہ جل شانہ نے کھانے پینے کے اعتبار سے ایسا رکھا ہوا ہے کہ کوئی بھی دن اور کوئی رات تمہاری بھوک کی حالت میں نہیں گزر رہی، کھانا کسی طریقے سے بھی پہنچ رہا ہے. تو پھر ان نعمتوں کی قدر دانی اور ان نعمتوں کی شکر گزاری یہی ہے کہ رب کی عبادت اور رب کی بندگی کی جائے. اور رب کی بندگی کا مطلب صرف اتنا نہیں ہے کہ ہم جو پانچ وقت کی نماز ادا کر لیں اور رمضان کے روزے رکھ لیں، بندگی کا مطلب ہے کہ پوری کی پوری زندگی رب کی غلامی میں دے دیں، پوری زندگی رب کی غلامی میں. آپ دیکھیں کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ہم اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کی بندگی ہم کرتے ہیں، تو کیا ہم صرف ایک یا دو گھنٹے کے لیے مسلمان ہیں؟ باقی دن بھر کے 22 گھنٹے 23 گھنٹے کیا ہم مسلمان نہیں ہیں؟ ہم پانچ وقت کی اگر نماز پڑھتے ہیں پابندی کے ساتھ با جماعت، اور روزانہ کچھ نہ کچھ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں اور تسبیحات بھی کر لیتے ہیں، تو یہ کل ملا کر 1.5-2 گھنٹے ہو سکتے ہیں بس. باقی کے 22 گھنٹے کیا ہم مسلمان نہیں ہیں؟ باقی کے 22 گھنٹے اللہ کے احکام ہم پر کوئی لاگو نہیں ہو رہے؟ تو بندگی کا مطلب ہوتا ہے کہ ہماری گھریلو زندگی، ہماری کاروباری زندگی، ہماری ساموہک زندگی اور ہماری ویکتیگت زندگی، دوستوں کے ساتھ ہمارا تعلق، پڑوسیوں کے ساتھ ہمارا سلوک، رشتہ داروں کے ساتھ ہمارا ویوہار، اور کاروبار میں لین دین کے تعلق سے ہمارا لین دین، یہ سب اللہ کی بندگی کے ساتھ ہونا، اللہ کی بندگی کے ساتھ جن جن چیزوں میں اللہ نے جو احکام دیے ہیں اس کے ساتھ ہو، یہ ہے رب کی بندگی. اور اللہ نے اتنی بڑی نعمت امن دے رکھا ہے. ہم دیکھیں آپ، ہم اس ملک میں آسانی کے ساتھ جی رہے ہیں اور امن کے ساتھ زندگی بسر کر رہے ہیں. کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ ہم گھر سے نماز کے لیے نکلے ہو اور کسی نے ہمارا راستہ روک رکھا، ہمارے راستے میں کانٹے بچھائے گئے ہو. ہم کبھی سر پر ٹوپی سجا کر یا امامہ پہن کر نکلے اور کسی نے ہمیں روک لیا ہو، کبھی نہیں ہوا. ہم اپنے چہرے پر داڑھی سجا کر نکل رہے ہیں،
हम अपने कारोबार में सूद और झूठ से पाक कर रहे हैं, कोई हमें रोकने नहीं आ रहा। इतना अमन शरीयत पर चलने के लिए जितना इस मुल्क में है शायद किसी और मुल्क में हो। तो इसलिए रब की ये नेमत अमन और खाने पीने की बेशुमार चीजें, इसका तकाजा ये है कि हम इस सूरत का पैगाम मानकर अपनी जिंदगी पूरी की पूरी रब की बंदगी के मुताबिक गुजारने का एक अहद और एक नीयत करें। तो ये इस सूरत का पैगाम था। अब उसके बाद जो सूरत है जिसकी 3 आयतें अभी तिलावत की गई, इस सूरत का नाम है सूरह माउन, जिसको हम अरायत अल्लाजी के नाम से जानते हैं। इस सूरत का नाम है सूरह माउन, इसलिए इसका नाम माउन रखा कि आखिरी आयत में उसका जिक्र भी है। वयमनाउन अल माउन, उसका जिक्र आखिरी आयत में है। क्या मतलब है उसका, वो आखिरी आयत की तशरीह में हम देखेंगे। अभी इस सूरत की शुरू की आयतें जो है, अरायत अल्लाजी युकद्दिबु बिद्दीन, अल्लाह जल्ल शानू फरमाते हैं कि क्या आपने देखा उस शख्स को जो दीन यानी रोजे कयामत, जो सजा और बदले का दिन है, उस दिन को झुठलाता है, ऐसे शख्स को आपने देखा। फजालिकल्लज़ी यदउल यतीम, ये वही शख्स है जो आखिरत के दिन का इनकार करता है, उसको झुठलाता है। ये वही शख्स है जो यतीमों को धक्का देता है, यतीमों को धुतकारता है। वला यहुज़ु अला ताअमिल मिस्कीन, और मिस्कीनों को खिलाने की तरगीब भी नहीं देता, मिस्कीनों को खिलाने के लिए किसी को कहता भी नहीं है। ये 3 आयतों का तर्जमा है। इस सूरत की ये पहली 3 आयतें, वैसे तो 7 आयत की ये सूरत है। पहली 3 आयतों के बारे में मुफस्सिरीन का ख्याल ये है कि ये पहली 3 आयतें मक्की दौर में नाजिल हुई, यानी जिस वक़्त अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में जलवा अफरोज थे, हिजरत से पहले, उस वक़्त ये 3 आयतें नाजिल हुई। और बाकी की 4 आयतें जो है, फवैलुल मुसल्लीन से लेकर अखीर तक, ये मदनी दौर की आयतें हैं, यानी हिजरत के बाद जिस वक़्त अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्तकिल तौर पर अपना क़याम मदीने मुनव्वरा में फरमाया, उस वक़्त की आयतें हैं। इसलिए कि पहली 3 आयतों में जो बातें कही गई है वो मक्के के मुशरिकीन और काफिरीन के बारे में, और बात की जो 4 आयतें हैं उसमें मुनाफिकीन का जिक्र है, मुनाफिकीन का जिक्र। मुनाफिक किसको कहते हैं? मुनाफिक उस आदमी को कहते हैं कि जिसके दिल में ईमान नहीं है, जिसके दिल में ईमान नहीं है, लेकिन वो किसी अपने किसी फायदे की वजह से अपने आप को मुसलमान जाहिर कर रहा है और मुसलमानों जैसा रह रहा है, हकीकत में उसके दिल में ईमान नहीं है, इसलिए उसको मुनाफिक कहते हैं। और ऐसे लोग जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ ले गए और आपका मदनी दौर शुरू हुआ, उस वक़्त ऐसे लोग पैदा हुए थे। मक्के में तो ऐसे थे नहीं, मक्के में तो 2 तरह के लोग थे, या तो खुल्लम खुल्ला काफिर और गैर मुस्लिम जिसको हम कहते हैं, या बिल्कुल पक्का मुसलमान। तीसरी चीज़ कि जो जाहिर में दिखने में मुसलमान और मुसलमानों के साथ रहे, नमाज में भी आ जाए, मस्जिद में भी हो, लेकिन अंदर में ईमान नहीं है, अंदर से उसकी साजिशें मुसलमानों के खिलाफ है, ऐसे लोग खास तौर से मदीनी दौर में वजूद हुआ इसका। और इस सूरत की आखिरी जो आयतें हैं वो मुनाफिकीन के बारे में है, इसलिए मुफस्सिरीन का ख्याल ये है कि आखिरी 4 आयतें मदनी दौर की है, पहली 3 आयतें मक्की दौर की हैं। पहली 3 आयतों में मुशरिकीन की 3 बुरी आदतें उसका जिक्र है, और उनकी वो बुरी आदतें जिक्र करके अल्लाह जल्ल शानहु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से आपकी पूरी उम्मत को इस बात का पैगाम देना चाहते हैं कि जो मुसलमान है उसके अंदर ये आदतें नहीं होनी चाहिए, वो अपने आप को इन आदतों से पाक करें। जिस आदमी के अंदर ये आदतें हैं उसका ईमान कमज़ोर है, और ऐसा कह सकते हैं कि उसकी ज़िंदगी गैर मुस्लिमों से प्रभावित है, जिसको हम कह सकते हैं। पहली आयत में अल्लाह जल्ल शानू फरमाते हैं, अरायत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, ए नबी जी क्या आपने देखा उस शख्स को जो कयामत के दिन का इनकार कर रहा है। दीन कहते हैं बदले और सजा का दिन, जो हम कयामत का दिन कहते हैं। कयामत के दिन का इनकार करने वाले लोग मक्के में मौजूद थे, और इस आयत की तशरीह में ख़ास तौर से एक वाकया भी बयान किया जाता है शान नुज़ूल के एतबार से, वो अबू जहल का वाकया है। अबू जहल का आम तौर से
उसकी आदत थी। अबू जहल मक्के के लोगों का सरदार माना जाता था, लोग उसे अपना बड़ा समझते थे। जिस किसी के यहाँ भी इंतकाल हो जाता था, मैयत हो जाती थी, वो वहाँ पहुँच जाता था और घरवालों से ख़ास तौर से ये कहकर कि अभी मरहूम के बच्चे जो है वो छोटे और नाबालिग है और नाबालिग बच्चे अभी समझदार नहीं है, इसलिए इन नाबालिग यतीम बच्चों की कफालत मैं करूँगा, उनको मैं संभालूंगा। जाहिर सी बात है, जब कोई आदमी इस तरीके से कहेगा तो फिर उसके रिश्तेदार, मरने वाले के रिश्तेदार ये कहेंगे कि जो मरने वाले ने माल छोड़ा है, जो मरने वाले की जायदाद है, वो असल में इस यतीम बच्चों का हक है, उसकी भी जिम्मेदारी आप ही रखो, ताकि जब ये बच्चे बड़े हो जाए तो उनको उनका माल और उनकी जायदाद वगैरह दे देना। इस तरीके से हर घर में जहाँ मैयत होती थी, मैयत में जहाँ ख़ास तौर से नाबालिग और यतीम बच्चे होते थे, उनकी कफालत और उनकी जिम्मेदारी अपने ऊपर लेकर उनके माल और उनकी जायदाद पर कब्जा कर लेता था। और फिर जब ये बच्चे बड़े होते थे, उनके माल में से खुद खा रहा है, इस्तेमाल कर रहा है, बच्चों पर थोड़ा सा कर रहा है या नहीं कर रहा, उनको धुतकार रहा है, अब बच्चे अपना माल मांग रहे हैं तब भी उन्हें नहीं दे रहा, और जब कोई ज्यादा जोर करता है तो उसको सजा देता है, मारता है। ऐसा ही एक बच्चा जिसके माल पर अबू जहल ने नाजायज कब्जा कर लिया था, वो उसके अब्बा की मीरास का माल था, लेकिन उसने कब्जा कर लिया था अपने अब्बा की मीरास का, उसने मुतालबा किया अबू जहल से, अबू जहल ने उसको मारा, जिसकी शिकायत लेकर वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया वो लड़का, और शिकायत की कि फला आदमी ने मेरे साथ ऐसा किया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बच्चे को लेकर अबू जहल के पास गए और उसे जाकर कहा कि इसका हक दे दे, ये उसके बाप की चीज़ है तो उसको नहीं दे रहा, तुझे अपने एतबार से एहसान करना चाहिए, वो तो दूर की बात है, लेकिन जो उसका है वो भी तो उसे नहीं दे रहा। तो उसने इनकार किया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कयामत का खौफ दिलाया कि डर उस बात से, अल्लाह को क्या जवाब देगा, अल्लाह के यहाँ तेरी पकड़ होगी कयामत के दिन। उसने कहा क्या कयामत, मैं नहीं मानता कुछ कयामत वयामत को, कयामत का इनकार किया उसने। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल बहुत रंजीदा हुआ कि एक बच्चे की हेल्प के लिए गए थे आप, लेकिन उसने इनकार कर दिया। उस पर यह आयत नाजिल हुई कि नबी जी, क्या आपने ऐसे आदमी को देखा कि जो कयामत का भी इनकार कर देता है, और कयामत का जब इनकार होता है ना, कयामत का जो इनकार करता है उसके अंदर किस्म किस्म की बुरी आदतें पैदा हो सकती है, किस्म किस्म की, इसलिए कि जिस बंदे को अल्लाह के सामने खड़े होने का एहसास ही नहीं है, जिस बंदे के सामने ये ख्याल ही नहीं है कि मुझे अपनी जिंदगी के हर अच्छे और बुरे कामों का एक न एक दिन हिसाब देना है और जवाब देना है, अच्छे कामों के बदले में मुझे अच्छा बदला मिलने वाला है और बुरे कामों के नतीजे में मुझे सजा और मुझे गुनाह मिलेगा और जिसके नतीजे में मुझे जहन्नम में डाला जाएगा, इस बात का जिस बंदे के सामने एहसास ही नहीं है, वो फिर हर बुरे काम करते हुए उसे कोई नहीं रोक सकता। इसलिए आप देखें कि इस्लाम की और ईमान की बुनियादी चीजों में आखिरत का इस्तेहजार इसको रखा गया है, आखिरत का इस्तेहजार, ये ईमान की तीन बड़ी बुनियादों में से एक है। ईमान की तीन बड़ी बुनियादें कही जाती है, पहली चीज है अल्लाह जल्ल शानुहु की अजमत, अल्लाह जल्ल शानुहु की दिल में बड़ाई, इतनी अजमत इतनी बड़ाई हो कि अल्लाह की कुदरत, अल्लाह के पावर, अल्लाह की ताकत का इतना इस्तेजार आ जाए कि अल्लाह का हर हुक्म मानने बंदा तैयार हो जाए, ये सोचकर के अगर नहीं मानूंगा तो पता नहीं क्या होगा मेरे साथ। फिर दूसरी बुनियाद ईमान की ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से इतनी मोहब्बत और आप अलैहिस्सलाम के दिल में इतनी अजमत हो कि आप अलैहिस्सलाम के तरीकों को वो अपनी पसंद समझकर अपनी मर्जी से उसको अपनाने के लिए तैयार हो जाए और ये समझे कि इसमें मेरी कामयाबी है, और जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के खिलाफ है उसमें वो खुद अपनी नाकामी खुद महसूस करे, ये ईमान की दूसरी बुनियाद है। और तीसरी बुनियाद ईमान की है कि आखिरत का इस्तेजार, यानी बंदा इस चीज का इस्तेजार रखे कि एक न एक दिन मैं मर जाने वाला हूं और मरकर मुझे अल्लाह के सामने खड़ा होना है और अपने सारे अच्छे और बुरे करतूतों का हिसाब देना है और अच्छे करतूतों के बदले में मुझे जन्नत के नतीजे में इनाम मिलेगा और बुरे करतूतों की सजा के नतीजे में जहन्नम की सजा मिलेगी,
इस बात का दिल में इतना यकीन हो कि बंदा हर काम करते वक्त, हर डिसीजन लेते वक्त, हर सोच सोचते वक्त उसको ये ख्याल आए कि ये काम मेरे लिए आखिरत के एतबार से फायदा मंद है या आखिरत के एतबार से नुकसानदेह है, उसकी ये सोच बनते चली जाए। ये ईमान की तीसरी बुनियाद है। इसको आप शरीयत की लैंग्वेज में देखें तो ये कहा जाएगा तौहीद, रिसालत और माद। शरीयत की लैंग्वेज में आखिरत को माद कहते हैं, यानी लाइफ आफ्टर डेथ, मौत के बाद की जिंदगी। इसलिए कुरान करीम में सबसे ज्यादा इन तीन चीजों पर फोकस किया गया, सबसे ज्यादा। अब कुरान में मसाइल की आयतें देखेंगे ना, मसाइल अहकाम, तो सिर्फ 500 से 600 आयतें मसाइल की है। 6600 से ज्यादा आयतों में 500 आयतें सिर्फ मसाइल की है, बाकी 1000 आयतें जन्नत की, 1000 आयतें जहन्नम की, आखिरत के हवाल की 1000 आयतें, अल्लाह की अजमत और कुदरत की 1000 आयतें, रिसालत की 1000 आयतें। यानी अगर आप कहें कि इस कुरान करीम का सब्जेक्ट क्या है, ये कौन से सब्जेक्ट की बुक है, जैसे होती है ना बुक है, कभी ये बुक है भाई, ये मैथ्स की बुक है, ये फिलोसॉफी की बुक है, ये हिस्ट्री की बुक है, आप कह सकते हैं ना बुक देखकर, ऐसे ही इस बुक का सब्जेक्ट क्या है, ये कुरान करीम किस विषय की किताब है, अगर कोई पूछे तो आप कह सकते हैं इसके तीन विषय है, तीन सब्जेक्ट है, एक है तौहीद, एक है रिसालत और एक है आखिरत, ये तीन उसके मेन सब्जेक्ट है। इसलिए हर जगह ये चीज आएगी, यहां भी इस आयत के अंदर भी ये चीज है कि आखिरत का इनकार जो बंदा कर रहा है, क्या आपने उसको देखा, और आखिरत के इनकार के नतीजे में उसके अंदर ये आदतें आना लाजमी चीज है। फजालिकल्लज़ी यदुउल यतीम, और इसी वजह से वो यतीमों को धक्का दे रहा है, यतीमों को धुतकार रहा है, इसलिए कि कोई गरीब फकीर यतीम आएगा उस जिस आदमी के पास आएगा, उस वो आदमी अगर आखिरत का इस्तेजार और आखिरत पर ईमान रखने वाला है, वो तो ये सोचेगा कि इस पर खर्च करके मुझे कई गुना अजर और अल्लाह के यहाँ बड़ा इनाम इस पर खर्च करने की वजह से मिलने वाला है, तो वो तो यतीम को धुचकारेगा नहीं, बल्कि यतीम को अपने पास बुलाएगा, बिठाएगा, उसके सर पर हाथ रखेगा और उस पर जितना हो सकता उतना एहसान करेगा। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी अजीब बात बयान फरमाई, यतीमों के साथ एहसान कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। आपने फरमाया अना वकाफिलुल यतीम कहातैन, कि मैं और यतीमों के साथ अच्छा सलूक करने वाला, यतीमों की कफालत करने वाला बंदा जन्नत में इस तरह से साथ साथ होंगे। आपने उंगली के इशारे के साथ इस तरह से फरमाया अना वकाफिलुल यतीम कहातैन, कि मैं और यतीमों की कफालत करने वाला जन्नत में इस तरह से साथ साथ होंगे। तो जिस आदमी के लिए आखिरत का इनकार होगा, फजालिकल्लज़ी यदुउल यतीम, वो यतीमों को धक्का देगा। और इस आयत के सिलसिले में भी एक वाकया लिखा हुआ है मक्के के मुशरिकीन में से अबू सुफियान का, जो पहले मुशरिकीन में थे, बाद में अल्लाह जल्ल शानहु ने ईमान की दौलत से नवाजा और वो अबू सुफियान रज़ी अल्लाहु अन्हु बने। लेकिन जिस वक़्त ये शिर्क और कुफर की हालत में थे, उस वक़्त का वाकया है कि वो हर हफ्ते एक ऊँट ज़बह करते थे और ऊंट ज़बह करके अपने और अपने दोस्तों को और बड़े बड़े जो अमीर लोग हैं उनको खिलाने की दावतें करते थे। एक दिन एक यतीम ने आकर उसमें से कुछ मांगा और मुतालबा किया, तो इसने उस यतीम को एक कोने में ले जाकर खूब पीटा और खूब उस पर जुल्म किया। इस पर यह आयत नाजिल हुई कि फजालिकल्लज़ी यदुउल यतीम, आखिरत का इनकार होगा तो यतीमों को धुतकारेगा, और अगर यतीम ज्यादा जोर करेगा तो उसको मारेगा भी। वला यहुज्जु अला तुआमिल मिस्कीन, और आखिरत के इनकार के नतीजे में एक आदत यह भी आएगी कि खुद तो मिस्कीनों और गरीबों पर खर्च नहीं करेगा और दूसरों को भी इसकी तरगीब नहीं देगा। कोई खर्च कर रहा होगा तो भी उसको रोकेगा, उसको कहेगा इन लोगों को नहीं देने का, इनकी आदत ही पड़ी हुई है, ये लोग तो इन पैसों को गलत जगह लगाते हैं, तुम्हारा पैसा वेस्ट हो जाएगा, इन्हें मत दो, खुद नहीं दे रहा और दूसरों को भी नहीं दे रहा। हालांकि होना ये चाहिए था कि खुद भी दे और दूसरों को तरगीब दे, अगर मेरे पास नहीं है तो कम से कम मैं 10 आदमियों को कहकर किसी जगह हेल्प करवा देता हूं तो सारी हेल्प का सवाब मुझे भी मिलने वाला है। जिसका आखिरत पर इस्तेजार है वो यही सोचेगा कि एक मस्जिद की तामीर हो रही है और उस मस्जिद की तामीर में मैं अपने पास से सिर्फ 100 रुपये लगा सकता हूँ, मेरी कैपेसिटी इतनी है कि सिर्फ 100 रुपये लगा सकता हूँ, लेकिन मैं 10 बंदों को कहकर उसमें 1,00,000 रुपये लगवा रहा हूँ तो 1,00,000 और 100 रुपये के बराबर सवाब मुझे भी मिलेगा और देने वाले को मिलेगा और जो उसका कलेक्शन कर रहा है उसे भी मिलेगा। ये अल्लाह की रहमत की बड़ी आम दलील है कि अल्लाह जल्ल शानहु ने हर नेकी के अंदर जितने लोग हिस्सेदार बन रहे हैं,
नेकी में जितने लोग मददगार बन रहे अल्लाह जल्ला शानु सबको पूरा पूरा सवाब अता फरमाते, अल्लाह की वसअत रहमत की बड़ी दलील है ये। खैर, तो इस आयत में फरमाया वला यहुज्जु अला तुआमिल मिस्कीन, कि वो यतीमों को, मिस्कीनों को खाना खिलाने की तरगीब भी नहीं देता। तो इन तीन आयतों का पैगाम यही है कि आखिरत पर जो अपना ईमान है उसको मजबूत किया जाए, आखिरत का इस्तेहजार हर चीज में सोच को लाया जाए कि ये काम जो मैं कर रहा हूँ, ये जो मैं चल रहा हूँ, ये मैं जो जा रहा हूँ, ये मैं देख रहा हूँ, ये जो मैं बोल रहा हूँ, ये मेरे लिए आखिरत के अतबार से फायदा मंद है या नुकसान दे। जैसे अभी कोई आ जाए मेरे पास और बैठ कर कहे कि भाई फलानी जगह एक प्लॉट है, आप वो प्लॉट ले लो और चंद सालों में उस एरिया का मार्केट आ जाने वाला है और उसमें इतने इतने आप कमा लेंगे, मैं सोचूंगा कि भाई वाकई ये बात ये कह रहा ऐसा है कि भी नहीं, सही में मुझे प्रॉफिट मिलने वाला है कि नहीं मिलने वाला, मैं सोच रहा हूँ उसके बाद डील कर रहा हूँ ना। तो ऐसे मैं अपनी हर चीज में, हर फैसले में, हर डील में ये सोचूं कि ये चीज मेरे लिए आखिरत के अतबार से फायदा मंद है कि नुकसानदेह है, ये आखिरत का इस्तेहजार, ये बहुत बड़ी चीज है। जब ये नसीब होता है ना तो फिर गुनाहों से बचना और नेकियों पर चलना बड़ा आसान हो जाता है, जो असल मकसद है मुसलमान होने का। तो इसलिए इस सूरत का यही पैगाम है। और आगे की जो आयतें हैं उसमें मुनाफिकीन का जिक्र है और उसमें भी कुछ बुरी आदतों का जिक्र है। मुनाफिकीन के अंदर जो तीन बुरी आदतें पाई जाती थी, क्या वो आदतें हमारे अंदर है कि नहीं, हमें अपना जायजा लेना है इस इन तीन आयतों के बदले में। और फिर अगर हमारे अंदर ये चीजें हैं तो उसको दूर करने की कोशिश करना है। लेकिन वो तीन आयतों का दर्स इंशाल्लाह हम अगले दर्स में सुनेंगे। और इसी के साथ सवालात के सिलसिले में एक अनाउंसमेंट भी है और एक सवाल का जवाब भी है। अनाउंसमेंट सवालात के जवाब के सिलसिले में ये है कि आप जब भी सवाल देना चाहे आप मुझे भी दे सकते हैं, यहाँ के किसी बंदे को भी दे सकते हैं। गुज़श्ता मैंने ऐसा ऐलान किया था कि मैं फारूक भाई को दे सकते हैं, तो आप फारूक भाई को दे, किसी को भी दे, या मुझे डायरेक्ट से पहुंचा सकते हैं सवाल, तो डायरेक्ट पहुंचा सकते हैं, कोई रश की बात। लेकिन पहले से आप सवाल पहुंचा दें तो मेरे लिए भी जवाब देना आसान हो जाएगा। मजलिस में एट अ टाइम सवाल करने में इंतजार भी हो सकता है, इसलिए आप पहले से सवाल पहुंचा दें, इंशाल्लाह मैं उसका जवाब दूंगा। आज पहले से दो सवाल आए थे लेकिन उसके एक का ही जवाब मैं दे पाऊंगा, इसलिए कि दूसरा जो सवाल था उसके जवाब की तैयारी का मुझे मौका नहीं मिला। मैं मगरिब के वक्त ही पहुंचा हूँ एक सफर से, और फिर उसके बाद ये दर्स का रीडिंग बाकी था मेरे लिए, तो इसलिए एक ही सवाल का जवाब दे पाऊंगा, एक सवाल का जवाब आइंदा दर्स में दूंगा इंशाल्लाह। सवाल यह है आज जिसका जवाब देना है कि सदके का माल गैर मुस्लिम को दे सकते हैं या नहीं। सवाल यह है, सदके का माल गैर मुस्लिम को दे सकते हैं या नहीं। उसके जवाब के सिलसिले में हमें यह समझना होगा कि सदका दो प्रकार का होता है, दो किस्म का सदका, एक सदका वाजिब सदका और दूसरा है नफल सदका। वाजिब सदका जो अल्लाह जल्ल शानहू ने बंदे पर वाजिब किया हो या बंदे ने खुद अपने ऊपर वाजिब किया, उसको वाजिब सदका कहते हैं। जैसे सदका फितर, जिसको हम फितरा भी बोलते हैं, रमजान में जो अदा करते हैं, ये अल्लाह जल्ल शानहू ने जरूरी किया हुआ है, हदीसों में इसकी तशरीह मौजूद है, और तो ये भी वाजिब सदका है। दूसरा बंदे ने खुद अपने ऊपर वाजिब किया हो, बंदे ने खुद ऐसा इकरार किया हुआ कि जैसे बोर्ड के एग्जाम आ रहा है और कोई बंदा बोर्ड के एग्जाम में शामिल ऐसा अपने ऊपर वाजिब कर ले कि अगर मैं इस बोर्ड के एग्जाम में पास हो गया तो मैं 10,000 रुपया सदका निकालूंगा। रिजल्ट आया, पास हो गया, तो 10,000 रुपये उसके लिए सदका निकालना वाजिब हो गया, अपने ऊपर खुद वाजिब किया इसने। तो जो अल्लाह ने वाजिब किया है या बंदे ने खुद अपने ऊपर वाजिब किया है, जैसे हम बीमारों के सिलसिले में कहते हैं मेरा ये बीमार अच्छा हो गया या मेरा रिपोर्ट अच्छा हो गया तो मैं इतना सदका निकालूंगा, बीमार अच्छा हो गया, रिपोर्ट अच्छा हो गया, उतना सदका निकालना वाजिब हो गया, तो ये है वाजिब सदका। और नफल सदका कि कोई डील नहीं है, ना अपने ऊपर खुद वाजिब किया है ना अल्लाह ने वाजिब किया है, ऐसे ही बंदा किसी को बुरी हाल में देखकर उसका दिल भराया, उसने कुछ दे दिया, या सफर में निकल रहा है इस ख्याल से कि सफर आफियत से पूरा हो जाए इसलिए पहले से निकाल दिया बगैर किसी कंडीशन के, और इसी तरह से बीमार को देखकर, अपने घर में बीमारी आई हुई है उसको देखकर यह सोचा कि भाई बीमार अच्छा हो जाए, बगैर कंडीशन के, बगैर वाजिब किए हुए निकाल दिया। जैसे आमतौर से हम सदका निकालते हैं कि मेरे बेटे की बर्थडे है आइंदा कल, तो इसके लिए मैं ऐसा सोचता हूँ कि कोई पार्टी ना करूं, कोई केक ना लाऊं, कुछ भी नहीं, बस मेरे इस बेटे पर हमेशा सलामती बाकी रहे, मेरे घर में सलामती बाकी रहे, आफियत बाकी रहे, इस बेटे की सलामती रहे, इसके लिए मैं कुछ सदका निकाल देता हूँ। इस किस्म की चीजें जो होती है उसको नफल सदका कहते हैं। तो वाजिब सदका जो है उसके लिए शरीयत की तरफ से
کچھ حکم لگے ہوئے ہیں. واجب صدقہ آپ صرف مسلمان کو دے سکتے ہیں, اور واجب صدقے کے لیے مالک بنانا ضروری ہے, جیسے زکوٰۃ کی رقم میں مالک بنانا ضروری ہوتا ہے کہ کسی مستحق آدمی کو مالک بنا دو. لیکن نفل صدقہ ہے, نفل صدقہ شریعت نے عام رکھا ہوا ہے کہ آپ کسی کو بھی دے سکتے, مسلمان کو بھی دے سکتے, غیر مسلم کو بھی دے سکتے, امیر کو بھی دے سکتے, غریب کو بھی دے سکتے, ضرورت مند کو بھی دے سکتے, بغیر ضرورت مند کو بھی دے سکتے, جس کو بھی چاہے آپ دے سکتے ہیں نفل صدقہ. لیکن واجب صدقے کے سلسلے میں کچھ علماء نے ایسی گنجائش دے رکھی ہے کہ واجب صدقہ بھی آپ غیر مسلم کو دو, لیکن زیادہ تر علماء کی رائے اور جس طریقے سے ہم مسلمانوں کے حالات دیکھ رہے ہیں اس کو دیکھ کر یہی کہا جائے گا کہ واجب صدقہ مسلمانوں کے لیے خاص رکھا جائے, اس لیے کہ مسلمانوں میں بھی بہت سارے ضرورت مند ہیں. یہ سوال کا جواب تھا. اللہ جل شانہ ہمیں صحیح سمجھ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہ وبحمدہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ.